सो गाइस मैं और साहिल भाई यहाँ रखे हैं यहाँ पे, कहाँ पे? आनंदा महानंदा महानंदा में यहाँ रखे हैं। हम आपको यहाँ का मौसम बताते हैं, आइए देखिए। ये देखिए गाइस, साहिल भाई नज़ारा देखिए यहाँ का, अरे गजब नज़ारा भाई साहब। कितना अच्छा मौसम है। देखिए अब यहाँ नीचे शहर भी दिखाना था हमने आपको, सिटी ऑफ लव, सिटी ऑफ ओ माय एडवेंचर। गॉड, ये देखिए ये हमारा हरिद्वार दिख रहा है, देखिए इतनी दूर हरिद्वार। और ये देखिए बादलों का मौसम यहाँ पे काफ़ी अच्छा है हमारे पहाड़ों में। कहा जाता है उत्तराखंड जो पड़ा